ہم خواتین جب دوسری خواتین کو دیکھتے ہیں نا تو ہم بہت نقص نکالتے ہیں, ہمیں بہت کیڑے نظر آتے ہیں. سو وہ ذرا کیڑے جو ہے کم دیکھیں گے آج ہم, ٹھیک ہے, اور خوبیاں زیادہ دیکھنے کی کوشش کریں گے. اور ایک بریک کے بعد میں آپ کو ویلکم کہوں گی دوبارہ, اور آپ کو ملوانا شروع کروں گی اپنی بے حد ان خوبصورت اور ایکسائٹیڈ خواتین سے who wants to be ENS model. خوش آمدید. سو کیا ہے ENS ماڈل؟ ایک نئی صبح ماڈل. سو ہمارے ججز کے لیے بھی اور ہماری آڈینس سے دیکھ رہی ہے, اے پلس کی ایفرٹ ہے, ایک کوشش ہے ایک نئی صبح کے پلیٹ فارم سے یہاں سے کہ ہم لوگ اپنی خواتین کو, اپنی پیاری پیاری ان بچیوں کو جن کے اندر بہت سا ٹیلنٹ چھپا ہوا ہے, موقع دیں کہ وہ ٹیلی ویژن اسکرین پر آنے کے لیے انہیں کوئی ادھر ادھر بہت سارے راستے نہ ڈھونڈنے پڑے, وہ آئیں یہاں پر اپنا ٹیلنٹ جس کے اندر ہو اسے موقع ملے اور وہ آگے آئے ٹیلی ویژن انڈسٹری میں بھی, ڈراموں میں بھی اور پھر ماڈلنگ کی صورت میں بھی. جیسے میں نے کہا ہم کانٹریکٹس دیں گے, تھوڑی سی اس کی تفصیل جو ہے وہ ہم آپ کو بتاتے چلیں. نمبر ایک تو سب سے پہلے جو ENS ماڈل ہوگی اس کو کانٹریکٹ اے پلس کا ہی ملے گا, کہ ہمارے جتنے شوز ہوتے ہیں ان میں وہ پارٹیسپیٹ کریں گے, ان کو اپرچونیٹی دی جائیں گی, ڈیفینیٹلی ڈفرینٹ برانڈس کے ساتھ وہ ایسوسیٹ ہوں گی جس میں ڈفرینٹ ان کی ہماری جو پروموشنل کیمپینز ہوتی ہیں اس کا وہ حصہ بنیں گے. اس کے ساتھ ساتھ فیضان جو ہماری ڈیزائنر ہیں, فیضان آپ کے برانڈ کو بھی ساتھ وہ کریں گی ریپرزینٹ. بیسیکلی میں کانٹریکٹ دوں گا ان کو 6 منتھس کا, اور وہ کانٹریکٹ ہوگا میری جو پریٹ لائن ہے وہ ای سٹور کے لیے, وہ شوٹ کریں گی, وہ شوٹ کریں گی. سو یہ وہ اپرچونیٹیز ہیں جو کیش منی کے علاوہ پروفیشنلی ان کے لیے جو دروازے ہیں وہ کھولیں گی انڈسٹری کے انشاءاللہ. سو لیٹس ویلکم ہماری آج کی پہلی ماڈل, ماڈل نمبر 1. ہاں جی, کچھ امپروومنٹ آئی ہے آپ کی واک میں اور بھی؟ ہاں تھینک یو. اچھا تو لیکن ابھی بھی نیچے ہی دیکھ رہی ہو, نیچے دیکھتی رہو گی تو گر جاؤ گی. نہیں نہیں, اب نہیں. نام کیا ہے بھائی؟ کافی کانفیڈنس آیا ہے. سب سے پہلے تو ہمیں اپنا نام بتاؤ جو ہم لوگ. میرا نام عائشہ کومل ہے, میں 18 ایئرز اولڈ ہوں, لالا موسا سے آئی ہوں, ماڈل بننا چاہتی ہوں اور مجھے امید ہے کہ میں بن کے جاؤں گی انشاءاللہ. ویری گڈ. بات مجھے بہت اچھی لگی وہ یہ تھی کہ اے پلس کی ENS ماڈل کے لیے جو ہم لوگوں نے لڑکیوں کو سلیکٹ کیا اور بات ان سے ہم کر رہے تھے, واٹ آئی ریئلی لائکڈ واز کہ کافی ڈفرینٹ سٹیز سے آئی ہیں. بالکل صحیح. اچھا یہاں پہ یہ ایکسپلین کرنا ضروری ہے کہ اس فائنل ایئر کرنے سے پہلے فضا ایک سیشن ہوا ہے پورا. جی مجھے پتا ہے کیونکہ میں آپ کی ٹیم کا حصہ ہوں, جس میں بہت سارے لوگ آئے, ان کو دیکھا گیا, ان کو پرکھا گیا, ان کو گائیڈ کیا گیا, اینڈ دین سم آف دیم آر ہیئر, باقی جو لوگ نہیں تھے اس طرح سے ان کو وہیں پر ہی ہم نے ان کو رول آؤٹ کیا, ایلیمینیٹ کیا کہ وہ لوگ نہ آئیں. آپ بڑے غور سے دیکھ رہی ہو. ہاں میں اس لیے غور سے دیکھ رہی ہوں کہ اس میں مجھے سمجھ نہیں آیا کہ اس کو شوق ماڈلنگ کا کیوں ہوا اور یہ ماڈل کیوں بننا چاہتی ہے, اس میں ایسی کیا خاص بات ہے جو ماڈل بننا چاہتی ہے؟ لیکن اگر رشتہ نہیں مانگا کا شرمانا نہیں ہے. میں نے اپنے بھائی کے لیے رشتہ نہیں مانگا, میرے بھائی کی شادی ہو گئی, ٹھیک ہے, کیونکہ ماڈلنگ جب آپ کرتے ہیں نا, میں آج تو پہن کے لیے میں کل آؤں گی, میں اپنے سلیو لیس کلوتھس میں آؤں گی, بڑے اچھے اسٹائلش کپڑے پہن کر آؤں گی, دین یو کانٹ شائے, یو کانٹ جسٹ یو نو بی لائک وچ یو ناٹ آر ایکچولی. آپ نیچے نہیں دیکھیں, گھبرائے نہیں, آپ کا کانفیڈنس آپ ہلی جا رہی ہیں, گھبرائی جا رہی ہیں, ایسے لگ رہا ہے آپ ملی نغمہ بھی گانے لگی ہیں اور ایسے ایسے ایسے. اٹس ناٹ لائک دیٹ, جسٹ بی یور سیلف. ہنسے نہیں, آپ نے ہنسنا نہیں ہم سے بات کرتے ہوئے, ٹھیک ہے. ہلکے سے مجھے پتا ہے کیونکہ کبھی نہ کبھی کوئی دانتوں کے مسئلے ہوتے ہیں, میرے بھی پہلے نیچے دو دانت ٹیڑھے تھے, میں نے نکلوا کے انہیں بریسز لگا کے ٹائٹ کروائے تھے, تو میرا ایک شیپ بڑا اچھا ہو گیا اسمائل کا, میں بہت پرفیکٹ اسمائل کرتی ہوں. میں نے اسی میں ماڈلنگ اسٹارٹ کی تھی تو میں گھبراتی نہیں تھی, میں پھر بھی کھل کے ہنستی تھی, میرے دانت ٹیڑھے تھے, میڑے تھے, جو بھی تھے, میں کھل کے ہنستی تھی. آپ کے بھی میں دانتوں میں ایک بلک ہے, اب ایسے کرنے کی کوشش کریں, ڈونٹ ڈو دس, جب ہنسی آ رہی تو ہنس لو, پھر دانت نکالو پورے یار. یہ اب آپ منہ پہ کیوں ہاتھ رکھا, میک اپ ہوا ہوا ہوتا, لپسٹک کوئی بھی ہوتی تو ایسے یوں پھیل نہیں جاتی, ایسے تھوڑی کرتے یار. او جی ہاں جی. اچھا عائشہ مجھے یہ بتاؤ کہ ہاؤ اولڈ آر یو؟ آپ نے جو بتایا کہ میں 18 ہوں, تو مجھے بتاؤ کہ گھر سے اجازت مل گئی تھی؟ یس میم, میرے ماں پاپا ساتھ آئے ہیں. اچھا چلیں, یہ تو بہت اچھی بات ہے. اکثر نام بدل گیا ہے, ایک زمانہ تھا جب میں نے, جب بندھن جو مشہور زمانہ ہٹ ہے, میں آپ کو بتاؤں میں نے اپنی اماں اور اپنی ابا کو بتائے بغیر
चोरी से छुप के किया था. आई वॉज स्टडिंग इन मेडिसिन जेपीएमसी में. मैं थर्ड प्रॉफ की स्टूडेंट थी, मेरा एग्जाम होने वाला था फिजा, और वहां से मुझे पता चला कि वो एक छोटा सा 10 दिन का प्रोजेक्ट ऑफ 60,000 रुपए का. 60,000 रुपए मैं आई एम कमिंग. और मैंने कहा किसने देखना है प्ले यार, एंड आई डिड दैट. तो मेरे अब्बा को जब पता चला था तो उसके बाद मैं आगे नहीं बता सकती कि फिर क्या क्या कुछ हुआ था. तो हैट्स ऑफ टू यू कि आपकी फैमिली साथ सब ऐसे थे, आप सपोर्टिव हैं. बड़ी जबरदस्त बात. अच्छा हाइट कितनी है आपकी? 5.1. विद हील्स विदाउट हील्स? विदाउट हील्स. ठीक है. शॉर्ट है आप फॉर बीइंग अ मॉडल, बिकॉज़ स्टिल में तो फिर भी चल जाता है, बट रैम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है हाइट. आपको पता है जैसे कि फिजा सो टॉल, टॉल मॉडल होना इसलिए जरूरी है. उस दिन भी हम सबको एजुकेट कर रहे थे, उससे कोई सुरखाब के पर नहीं निकल आते. बट ये होता है कि जब आप हाइट के होते हैं तो आपके ऊपर कपड़े ड्रेप ज्यादा अच्छे होते हैं, वो नजर ज्यादा आते हैं. सो इट्स रियली इम्पोर्टेंट कि पाकिस्तान में मॉडल्स बहुत छोटे कद की भी चलो चल जाती है, बट जनरली जो इंटरनेशनल रूल है, यू नीड अ टॉल गर्ल फॉर बीइंग अ मॉडल. ठीक है. थैंक यू आयशा, आपसे फिर हम बाद में मुलाकात करेंगे. थैंक यू वेरी मच, गुड लक. एंड लेडीज नाउ प्लीज वेलकम मॉडल नंबर 2. एज हाइट वगैरह जरा बता दीजिए. मेरा नाम अरीशा है, मैं इस्लामाबाद से हूँ. मेरी एज 18 इयर्स ओल्ड है. अभी 18 की हुई नहीं, जून में होंगी. और मेरी हाइट जो है वो 5'11" है, और हील्स के साथ 6'2". वो डिपेंड करता है हील की. अच्छा, हील के साथ कितनी है? 6'2". वेरी गुड. एंड 5'11" जी. फिजा आप क्या कहेंगी? हाय फिजा. हाय, हाउ आर यू? बट फिजा, आप लोग एक दूसरे के नेक्स्ट डोर नेबर्स रहे हुए? नहीं नहीं नहीं, शी इज कॉन्फिडेंट पर्सन आई थिंक. ये कॉन्फिडेंस चाहिए था हमें. दिस इज द कॉन्फिडेंस वी रियली नीड. आपने जैसे भी कपड़े पहने, जो भी पहना है आपने, इसको कैरी ऐसा किया. अच्छा, हमेशा से ना मैं एक मॉडल में एक होस्टेस भी देखती हूँ, मुझे इसमें एयर होस्टेस भी दिखी. ओह माय गॉड, फिजा को शायद मेरा ख्याल है पहले की आने वाले जमानों की भी खबर होती है. वो जो वॉक इन की थी वो मुझे बिल्कुल वैसे लगा जैसे हमारी एयरलाइन की जितनी भी एयर होस्टेस वॉक करती है उनके अंदर जो कॉन्फिडेंस होता है. मैं हमेशा कहती हूँ इनके फेसेस अच्छे हैं या नहीं है, बट इनकी वॉक की वजह से इनको मॉडल होना चाहिए, क्योंकि हमारे अभी भी दौर में बहुत सी ऐसी मॉडल्स हैं जो वैसे वॉक नहीं करती, और हाँ और कुछ ऐसी हैं जो एयर होस्टेसेस रह चुकी हैं, तो उनकी वॉक बहुत डिफरेंट है. अच्छा, बाय द वे आपकी वेस्ट क्या है? आई एम जस्ट आस्किंग, इट्स ओके, बट यू नीड टू टेल मी. 36, टू बी ऑनेस्ट, 36. ओके, ऑल राइट, बट स्टिल द वे आई कैरी उस पे पता नहीं लगता कि आई एम 36. मैं 31 वेस्ट पे थी एंड आई वाज द मॉडल, मैं सबसे मोटी मॉडल थी अपनी इंडस्ट्री की. एग्जैक्टली, मॉडल्स को अगर मौका दिया जाए तो वो जब इस फील्ड में आ जाती है तो वो मेंटेन करना. देखिए, मेरी नजर में मॉडल्स के लिए मोटापा या दुबलापन होना कोई इम्पोर्टेंट नहीं है. इट्स जस्ट अ फिगर, इट्स जस्ट अ फिगर, एंड द थिंग दैट हाउ यू कैरी योरसेल्फ, दैट्स इट. आप कहीं से मोटी नहीं लग रही एंड यू लुकिंग, और अगर है भी लव योर सेल्फ द वे यू आर, यू लव योर सेल्फ, ये सबसे अच्छी बात है. इसलिए हम नहीं ढूंढ रहे हैं जीरो साइज मॉडल, हम देख रहे हैं वो परफेक्ट खातून कौन है जो कॉन्फिडेंट भी है, जो कैरी भी कर सकती है, जो इवेंचुअली प्रोग्रेस भी कर सकती है. एक्चुअली फराह, जिस दिन हम ऑडिशंस कर रहे थे आपको पता है काफी मेहनत की और इतनी लंबी एक कतार थी,
ऋषा को उस दिन भी हमने काफी पसंद किया था, लेकिन हमने इनको थोड़ा सा गाइड किया था कि देखिए बीइंग कॉन्फिडेंट इज वेरी गुड बट इफ यू ओवर कॉन्फिडेंट तो वो भी अच्छा नहीं होता, क्योंकि जब आप ओवर कॉन्फिडेंट होते हैं तो आपको नया सीखने को कुछ नहीं मिलता. आपको लगता है कि भाई मुझे तो सब पता है, मैं तो बहुत कॉन्फिडेंट हूँ, आई डोंट नीड नो बट लेट मी फिनिश ठीक है. सो दूसरी बात ये थी कि हमने इनको कहा कि जी आपका थोड़ा वेट का इश्यू है बिकॉज मॉडल्स नीड टू बी वेरी स्लिम. तो इनने तब भी यही बात की थी, फिर रिमेम्बर कि आप मौका तो दें, मैं पतली भी हो जाऊंगी. हमने कहा चलिए ठीक है. आपने कहा आपकी अम्मी भी एयर होस्टेस है, आप भी हैं, तो वॉक तो आपने अच्छी कर ली, कॉन्फिडेंस भी था. क्या कॉन्फिडेंस आपका वैसा भी है कि जैसे आप अपने वहां पर हम लोग जब जाते हैं बैठे होते हैं जहाज में और हमें खाना वाना सर्व किया जा रहा होता है या हम बेल करते हैं, हम बुलाते हैं, तो हमसे आप कैसे बात करती हैं, आपका एक लहजा कैसा समझ लें कि ये आपकी टोन कैसी है और इन्होंने आपको बेल दी है और आप आई हैं उनको अटेंड करने के लिए. अस्सलाम वालेकुम, हाउ कैन आई हेल्प यू मैम, आपको क्या चाहिए, यू वांट समथिंग, ओके श्योर, गिव मी 2 मिनट्स. वेरी नाइस, ओके थैंक यू सो मच, विश यू गुड लक. और हम लेंगे एक ब्रेक और ब्रेक के बाद आपको दोबारा वेलकम करेंगे. ये बता सकती हैं अपने बारे में कि क्या पैसों के लिए काम कर रही हैं या फिर सिर्फ अपना नाम बनाना, पूरा सवाल सुनिएगा, या सिर्फ अपना नाम बनाना चाहती हैं या फिर आप दिखाना चाहती हैं कि आप सबसे अच्छी हैं, जितनी भी मॉडल्स अभी काम कर रही हैं उनमें से सबसे बेस्ट आप हैं. मैं, मेरा शौक भी है और मैंने जो सवाल किया मैंने आपको क्या कहा था, जवाब सर उसका देना है. मैंने 3 सवाल क्या किए थे आपसे, पैसों के लिए काम कर रही हैं, तो 3 सवालों के आप जवाब दीजिए ना. मैं सबसे मतलब बेस्ट मॉडल बनना चाहती हूँ. सबसे बेस्ट मतलब आपको लगता है जितनी भी अभी मॉडल्स काम कर रही हैं वो आपके हिसाब से बिल्कुल आप जैसी नहीं है. हर जगह मतलब सब अच्छी है. मैंने 3 सवाल किए, तीनों के परफेक्ट 3 जवाब चाहिए मुझे. मी माँ मू नहीं रखना है. जी क्या पूछा था, मॉडल वाला कि सबसे अच्छी बेस्ट मॉडल बनना चाहती हूँ. हाँ और जो जितनी भी मॉडल्स हैं वो अपनी जगह सारी अच्छी हैं. मैंने पूछा ही नहीं है. आप उनसे अच्छा बनना चाहती हैं, आप दिखाना चाहती हैं कि मैं उनसे बहुत बेस्ट हूँ, या आप उनकी तारीफ करना चाहती हैं? मैं बेस्ट, समथिंग लाइक आप बेस्ट हूँ. वेरी गुड, थैंक यू आशा, थैंक यू वेरी मच. आप जाएंगे फिर किसी और की बारी आ रही है. थैंक यू वेरी मच, ठीक है, थैंक यू. एंड लेडीज प्लीज वेलकम मॉडल नंबर 4. जी आपका नाम क्या है? मलिक. हिमा मलिक जी. हिमा ठीक है. गर्मी बहुत लग रही है. गर्मी बलेरो क्यों उतारा हुआ आपने? ये स्टाइल है. स्टाइल है, ये स्टाइल है जी. इसे आप स्टाइल के थी च्युइंगम चबा रही हैं वॉक के दौरान, हम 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 करी जा रही हैं, आपको लग रहा है आपकी वॉक बहुत परफेक्ट और मुंह में हम हम हम. यू थिंक यू आर फाइन, यू डूइंग राइट. मैंने आपको इतना खूबसूरत अगर मेकअप किया होता, मैं मेकअप आर्टिस्ट होती, ठीक है, ये डिजाइनर ने आपको अपने कपड़े पहना दिए, मैं मेकअप आर्टिस्ट हूँ, मेरे मेकअप की एम आई लुकिंग फाइन, मेरा मेकअप सही जा रहा है, मैं तो अपने मेकअप के बाद में देखूंगी यार. पैसे लगाए मैंने इनके ऊपर, मैंने कहा मेरी मॉडल जो है सबसे प्यारी लगनी चाहिए, मेरा मेकअप अच्छा दिखना चाहिए, मेरे मेकअप के पोजेज होंगे, मेरे मेकअप शुड बी लाइक नॉट लाइक आई एम सो सॉरी फॉर दिस. अच्छा इट्स ओके आपके लिए, हर चीज इट्स ओके. आप इतने बड़े पैनल पे आई हैं, आपके लिए एवरीथिंग इज जस्ट ओके. एक्चुअली आपने देखें, आपने जिस पैनल पे कदम रखा है, अब इधर आपने अपने आप को कुछ बन के दिखाना है. ये जो छोटी छोटी गलतियां अगर हम आपको बता रहे हैं ना, इसको इधर नहीं लेना है, इसको इधर लेके इसको ठीक कर लेना है. मैं आपको बहुत परफेक्ट चीजें बताऊंगी. असल में मैं बिल्कुल न्यू हूँ इसलिए इंशाल्लाह हम आपसे ये नहीं एक्सपेक्ट करेंगे कि च्युइंगम या कोई ऐसी वॉक के दौरान पोजिंग या बलेरो. थोड़ा हिमा की हाइट क्या और एज क्या है? 5'7" 20. और फिजल जी मैं आपसे कुछ कहना चाहती हूँ, मैं आपकी बहुत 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 बड़ी फैन हूँ. और बस तुमने फिर बन के इस पे जीत के दिखाना है यहाँ पे इंशाल्लाह. और आप मेरी सबसे सबसे फेवरेट हो, मैं इतने सालों से आपको देखती आ रही हूँ और मैं आपको हग करना चाहती हूँ. प्लीज आज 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 आज
बहुत सारा अच्छा करके दिखा रहा है। अब एक फेवर करो, बेलिनो ऊपर करो, ठीक है? एंड व्हेन यू वॉक आउट विद दिस, ठीक है? थैंक यू सो मच एंड गुड लक। लवली, यू आर लुकिंग गॉर्जियस लाइक दिस टू। सही, लवली, थैंक यू सो मच, गुड लक, सो मच बेटर। यस, यू सी, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि खूबसूरत दिखने के लिए, खूबसूरत दिखने के लिए जरूरी नहीं है कि हम कपड़े उतारें तो ही खूबसूरत लगे। यू आर लुकिंग स्टनिंग लाइक दिस। सो आइंदा जब भी आपने कहीं जाना, ये ज़हन में रखना जो फिजा ने आपसे बात की है कि टू लुक बोल्ड एंड टू लुक ब्यूटीफुल जरूरी नहीं कि शोल्डर्स ऑफ हो। यू आर लुकिंग स्टनिंग, ठीक है? गुड लक, थैंक यू सो मच। सीधा खड़े हो जाए, नेम इज हाइट, हाथ छोड़ दे, हाँ, नेम इज हाइट, नेम साइमा इस्लाम एंड हाइट इज 5'3". ओके, एज इज 28 परफेक्ट। अच्छा ये देखें, कमर इधर होती है, ठीक है? कमर इधर नहीं होती है। ओके, व्हेन यू वॉक यू कांट टच दिस, इधर इधर नहीं। ओके, इट लुक्स बैड इफ आई टच हियर, हियर इट विल गेट बेटर इंशाल्लाह। दिस इज द फर्स्ट स्टेप, दिस इज माय पकड़ के कैसे चलेंगे, है ना? यू हैव टू बी लाइक दिस। ओके, ये कमर है। थैंक यू फिजा। ओके, कलाना मुंह धो के नेक्स्ट। थैंक यू सो मच, थैंक यू। सो नाउ हियर कम्स मॉडल नंबर 6। Name, age, height? Smara, yes. Age, height? Height? Age and height? 24 and 5. Okay, जरा पास आएंगी, पास पास जरा, माँ आपको करीब करीब से देखें। वैसे बहुत खूबसूरत हैं आप, आपने ये क्यों फील्ड चूज की, मॉडलिंग में क्यों आने का सोचा? मैम ये हम बुरे वाला से हूँ, है तो वो ही बारह से, हाँ जी, छोटा सिटी है तो इस वजह से थोड़ा पाइस पास करके माइक ऊंचा बोलिएगा कि कोई इधर बुरे वाला का कोई होता नहीं है ना, कोई इस फील्ड में नहीं आता, इस वजह से ये फील्ड को चूज किया कि मॉडल बन। अच्छा आप अभी एक्चुअली बुरे वाला से हो या अम्मा अब्बा बुरे वाला से और आप लाहौर से हो? नहीं, आप बुरे वाला से हो? हाँ जी। यू हैव कम ऑल द वे फ्रॉम बुरे वाला? हाँ जी, रात 12 बजे चले थे और 5। खूबसूरत भी हो, बाल भी लंबे हैं, वॉक में थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा काम है, वो हो जाएगा ठीक, वो तो सब कुछ अपना काम करना ही पड़ता है, थोड़ा सा अपने टेक्निकली अपने आप को ठीक करना पड़ता है, मगर जो कपड़े पहन गई हो बहुत प्यारे एंटीक से कपड़े, बड़े मजे की वेस्टकोट जो यूज की है, दिस इज वेरी क्लासी, कल्चरल, बड़ा प्यारा सा अच्छा लुक है, फैशन को दाद है। या क्या बात, गुड, आई एम विद यू, थैंक यू, थैंक यू वेरी मच एंड गुड लक। So please welcome model number 7. Unni ni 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 aankhon ko chuka ke rakh le, gore gore gal ko chupa ke rakh le, ae kari na ki, ae kari na ki, o ae kari na kise de naal pyar, mundiyan to bach ke rahi, ni tu hune hune hoyi mundiyan, mundiyan to bach ke rahi, ni tu hune hune hoyi mundiyan, mundiyan to bach ke rahi, जी नाम, हाइट 5'2". अच्छा जी, और एज 30। 30, माशाल्लाह, वैसे आप 30 यार, वेरी गुड यार, 30-30 नहीं लगती। आई लव द वुमेन जो अपनी एज सही बताती हैं, मुझे बड़ा शिकवा है सारी औरतें अपनी उम्र क्यों गलत बताती हैं यार, वाकई। और मैं अपनी बेटी के साथ आई हूँ, क्या बात है, कॉन्फिडेंस तो आपका अच्छा था, वॉक में है प्रॉब्लम। क्यों ख्याल आया फिजा, इतना लेट क्यों ख्याल आया इस फील्ड में आने का? वो बेटी ने जब, फिजा मुझे बहुत पसंद है, उनकी बेटी फराल जो है जब अपनी
वो अपनी मम्मा के साथ वॉक करती थी ना, तो मुझे कहती थी मम्मा आप भी चले ना मुझे लेके, आप भी चले ना। बेटी लेके आई है। देखो आप लोग किस तरह से कितनी खवातीन के ऊपर जो उनका इम्पैक्ट होता है और उनकी जिंदगी जो चेंज कर रहे होते हैं। वेरी गुड। मियाँ की सपोर्ट है साथ जी, सब फैमिली इन लॉज सब कह रहे हैं साथ जी। चलो यार हम भी साथ हैं जी, बिल्कुल। ये ना हो के प्रोग्राम में तो वो कहे जाओ अब तुम उधर ही जाओ जिधर से आई हो। नो नो, बस फिर हम भी साथ ही है, सबके सपोर्ट के साथ। बुरे वाला से आए हैं हम तो रात के 12 बजे से बैठे हुए हैं, तो 5 बजे आप फोन कर यार। ये बुरे वाला से कहीं पूरी कहीं बस भर के तो नहीं आई है हमारी दो बहन है वो भी इसमें है, ये अभी पहले वो आई थी हुमैरा और सुमैरा। गुड लक, चलिए हम आपके साथ हैं। थैंक यू। And now, please welcome model number 8. बड़ा हॉलीवुड स्टाइल है आपका। इंग्लिश बड़ा इंग्लिश स्टाइल है आपका। हानिया लेकिन यू नॉट 5'5", यू आर शॉर्टर देन 5'5". I'm sure. You are. Yeah. Because I can tell. हाँ. You lied. आपने शायद हील्स के साथ बताया ना, हील्स के साथ। आई एम 5'5". ओके आई यहां पे, ये यहां पे स्केल है विदाउट हील्स। विदाउट हील्स यू कैन टेक ऑफ योर हील्स। आ जाइए आ जाइए आ जाइए, ताकि हमारी जजेस की जो भी ऑब्जर्वेशन है उसमें कोई हमें रिजर्वेशन ना रहे। हील्स उतार लीजिए प्लीज, क्योंकि परा छोटा हो ना, शॉर्ट हो तो ठीक है, बट यू शुड बी यू नो 5'3" यू आर 5'3"? ये 2 इंच अचानक कम हो गए, श्रिंक हो गई। श्रिंक हो गई है टेंशन से, पर आपके शो में सुबह आने से पहले ना टेंशन से श्रिंक हो गई। मेरा ख्याल है सारा के ये मेरा ख्याल है ये बैक कॉम करके बाल जो है ना हाइड करती हैं। यार हानिया सब कुछ इतना ठीक जा रहा था, झूठ बोलने की क्या जरूरत थी? झूठ नहीं बोला बिकॉज मैंने 1 ईयर पहले की थी, छोटी थी तो मैं लगती मैं मॉडलिंग में तो ये झूठ भी श्रिंक हो जाएगा, मिल जाएंगे लोग 5'5" ही कह देंगे तुम। सही बात, बट बाय द वे वी लाइक यू। अच्छा सच्ची सच्ची बताओ किसको पसंद करती हो, किसकी वजह से इस चक्कर में आई हो, मतलब कौन सी मॉडल पसंद है, ये वाला सवाल है। वैसे शूट्स तो मैंने आपके भी बहुत देखे हैं, आई लव योर पॉजेस, लेकिन जो ज्यादा इंस्पिरेशन है सदफ कंवल। अभी तो लाइन ये थी जिस नाल हंस दिया तो उससे पता चलता है कि लाहौर की है, तो आप हमें हंस के दिखा दें। नहीं आपने माइक पास रख के मैंने आपका कॉन्फिडेंस भी चेक करना है, आपने हंस रहा है जैसे कुछ कर, नहीं मुंह पे हाथ क्यों रखा है बहन, जोर से हंसना है माइक पे, मुझे कोई 10 सेकंड्स तक आपकी हंसी की आवाज आनी चाहिए बस, डिफरेंट वेरिएशंस के साथ ना। यार वाह वाह अच्छी बात, आई लाइक यू, आई लाइक यू, थैंक यू, एटीट्यूड भी अच्छा था। नंबर 14, मॉडल नंबर 14।
अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। किरण सरवर नाम है मेरा जी। 24 एज है, 5'5" हाइट है और 47 वेट है। आपको पता है आपकी जो वॉक है ना वो आमना इलियास से थोड़ी थोड़ी मिलती है, आपकी फिगर भी थोड़ी सी आमना इलियास से मिलती है। हमारी बहुत अच्छी मॉडल है आमना इलियास, ठीक है, फिल्म्स भी की उन्होंने। मगर मैं आपको ये बताऊं कि आपकी वॉक में जैसे हाथ थोड़े से ढीले आप छोड़ देती हैं, कुछ चीजें अगर इम्प्रूव हो जाए तो बहुत करीब तर है आपकी वॉक और आपकी पर्सनैलिटी। मुंह पे आपके बाल थे आधे, तो मैं आपसे सवाल करना चाहूंगी, आपने ये फैशन के चक्कर में डाले हुए थे या फिर आपको अपने फीचर्स में कोई एक चीज पसंद नहीं है जिसकी वजह से यू जस्ट वॉन्ट टू हाइड दैट आउट? आप किसी चीज से छुप रही थी, कोई अपने फीचर्स जो आपको पसंद नहीं उसको छुपाना चाह रही थी जो मुंह पे बाल थे, या फिर आपने फैशन में अभी एक स्टाइल लिया था? नहीं, मैंने फैशन में अभी एक स्टाइल दिया था। आपको अपने फीचर्स में सबसे ज्यादा चीज क्या पसंद है? आंख, नाक, होंठ, दांत, जबान, गाल, गर्दन, बाल? ओवरऑल पसंद है, ओवरऑल पसंद है। गुड लक, थैंक यू सो मच। एक थोड़ा सा ब्रेक और रहिएगा हमारे साथ, क्योंकि आज हमने देखना है कि ENS की मॉडल, ENS मॉडल्स में से कौन सी वो चंद मॉडल्स हैं जो कि मुंतखब होंगी और आगे एक हफ्ते में उनमें से कोई एक बनेगी ENS मॉडल। एक्टिंग के लिए जिसकी आपकी वैसे अच्छी है, एक्टिंग में भी मेरा इंटरेस्ट है, मॉडलिंग में भी है, बस हर चीज में थोड़ा इंटरेस्ट है, बस जिस चीज में भी मौका मिलेगा। कल को मैगजीन भी खोल लेंगी, होस्टिंग भी कर लेंगी बहन, और क्या क्या करेंगी गुड़िया? इंटरेस्ट तो हर चीज में होना चाहिए ना। तुक्का मार रही हो लाइफ में क्या? नहीं नहीं, तुक्का नहीं मार रही, मुझे कॉन्फिडेंट है खुद पे कि मैं कर सकती हूँ। अच्छा, क्या मगर कर क्या सकती हो? बहुत कुछ में हाथ डाल लिया ना, अभी तो एक ही चीज में डाल रहे हैं, इसमें अभी ट्राई कर रही हो? चलो लगता है। अच्छा जी महरीन, आप क्यों ENS मॉडल बनना चाहती हैं? पता नहीं, बहुत ज़्यादा इतनी हमारे यहाँ पे लाइक इतनी अच्छी अच्छी मॉडल्स हैं, इतनी प्यारी प्यारी गर्ल्स हैं, और लाइक मतलब तो हम भी उनकी तरह एक टीम हो सकते हैं। okay. यार कुछ औरतें भी हैं, मैं तो गर्ल्स में शामिल नहीं हूँ, कुछ गर्ल्स के अलावा औरतें भी होती हैं स्टिल जो है। मरियम, मदीहा, मलिहा, मदीहा, मदीहा। अच्छा मदिया जी, क्या हाइट है आपकी? 5'2" ओके। आपको क्या लगता है आपने क्या चीज बहुत खूबसूरत है जिसकी वजह से आप अपने आप को बोलती हैं कि मैंने मॉडलिंग में आना है और मैं तो बेस्ट हो जाऊंगी? माय आईज, माय हेयर। आंखों में क्या है, आंखें क्या है आपकी? आंखों को डिफाइन कीजिए, ये आंखें डिफाइन कर रही हैं, ये आंखें निकाल रही हैं, आंखें दिखा रही हैं कि आंखें क्या कर रही हैं? डिफाइन करवा रही, डिफाइन करवा रही। ओके ठीक है, डन, थैंक यू। बताइए सादिया, सादिया आपने जो कपड़े पहने पहले बताइए कहाँ से लेके आई हैं? बाजार से। बाजार कौन सा होता है बेटा? मीना बाजार होता है, लालू खेत बाजार होता है। कहाँ से लाई हैं? इधर से लाई हैं, इछला बाजार। कहाँ से लाई हैं? मून मार्केट। मून मार्केट, आई लव यू यार, सच बोला। थैंक यू, आप सबका बहुत शुक्रिया। और अब हमारी नेक्स्ट मॉडल्स इसके बाद, थैंक यू सो मच, गुड लक। आई वांट टू हग यू। अबे बहन आ जा, उन सबको पता चल गया है कि ना फिजा ने हमें नंबर देने हैं एडमिन। और बेटा तू ही नहीं दूंगी तू देख, ठीक है ना? मैं भी मजाक कर रही हूं, आई लव यू, मजाक कर रही हूं, बढ़िया मजाक कर। अच्छा जी नेक्स्ट मॉडल्स, मदीहा, महरीन, मां, बख्तावर आपसे आते हैं। बख्तावर का मतलब क्या है? मैं अपनी बेटी को बख्तावर कहती हूँ। खुशबख्त। और रिफाइन कीजिए। और बख्तो वाली। जी जी, बहुत प्यार आता है किसी के ऊपर तो आप कहते हैं ना बख्तो वाली, बख्तावर, बख्तावर, इसलिए वेरी नाइस। आप अब अपना बताइए, वेट कितना है, वजन कितना है? 69 और हाइट कितनी है? 5.4 जी एंड 69 जी। आपका BMI आपको लगता है ठीक है? नहीं, थोड़ा थोड़ा बड़ा हुआ है जी। ओके विद दैट, ठीक है, गुड। अच्छा आप अपने बारे में बताइएगा जरा। माय नेम इज इकरा कमल, आई एम मेडिकल स्टूडेंट फ्रॉम यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर, और मैं सिंगिंग करती हूँ। और यू आर मेडिकल स्टूडेंट? या, आई एम मेडिकल स्टूडेंट स्टडीइंग BDS फिजियो MBBS। अच्छा, वेरी गुड। किस सिंगर को पसंद करती हैं? सिंगर मुझे नूरजहान और नुसरत फतेह अली खान। नूरजहान जी का कोई भी गाना सुना सकती हैं? एक लाइन, एक लाइन सदा हूं अपने प्यार किया था आपको? चलो जो आता है वो सुना दो। 28 मैं हो ही नहीं सकता ख्वाब में बेटा, स्केल यहाँ पे हाइट का तो है, मैं पीता तो नहीं मंगा सकती, मंगवा लेंगे, नहीं हो सकता। 32 जी बहन, जी बहन डिजाइनर बैठे हैं, क्या हो गया? नहीं बोलना, झूठ नहीं बोलना। नहीं, वो स्ट्रेचेबल पहनते हैं ना मेरी बेटी, मैंने उसका साइज 28 भी किसी को भी आ जाता है, लेकिन नजर आ जाती है ना चीज। मैंने आपसे जो पूछा वो तो आपको पता होना चाहिए, दर्जी के पास भी तो जाते हैं ना, बताते हैं। मेरा ख्याल है 28 आपके साथ खड़ी है। मेरी 28 है। चले, स्माइल बहुत प्यारी है आपकी। यस मैम, आप अपने बारे में बताइएगा। मैं नाम नायला, और मेरी हाइट है 5.4। क्या पढ़ रही हैं आप?
ग्रेजुएशन किया। अच्छा, अपनी आंखों को डिफाइन कीजिए। कैसे मुझे क्या पता? अपनी आंखों की तारीफ करें। आप मेरे बारे में पूछें, मैं आपको एकदम से कुछ भी बता दूंगी तो आप। मेरी आईज वैसे ही बहुत खूबसूरत है, मुझे नहीं वैसे ही नहीं, डिफाइन तो हमें करना पड़ेगा ना, आपने हमें डिफाइन करके बताइए। आंखों की तारीफ करें। आंखें होती है ना, नशीली होती हैं, बादामी होती हैं, खूबसूरत। सर मेरी आंखें बहुत नशीली हैं और बहुत खूबसूरत हैं, मुझे मेरी आईज बहुत खूबसूरत है। अच्छा, और मैं एक्सेप्ट कर लेती हूँ सबको अपनी आईज से। अच्छी है, अच्छी है। थैंक यू सो मच, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू वेरी मच, गुड लक। ओह श्योर, थैंक यू यार। फिजा तुम बाय बाय खड़ी हो जाओ, सबको हक करके प्यारी। और भी बहुत सारी खबरें, लेकिन चूंकि हम सियासी खबरों से परहेज करते हैं तो मैंने आपको चले आगे। खतीजा बाल बहुत खूबसूरत है, मगर आपकी हील आपके साथ नहीं जा रही, मुझे लग रहा है आपके पैर कांप रहे हैं। क्यों आपकी हील इतनी घबराई हुई क्यों है? आप घबराई हुई है, हील घबराई हुई है? वो आदत नहीं है ना पहनने की हील। अरे अल्लाह मेरे बच्चे, कच्ची क्यूट, तो मॉडल बनना है और हील पहनने की आदत नहीं है? वो एक्चुअली मैं पहनती नहीं हूँ ना, पहनती नहीं हूँ। ओके ठीक है, आंखें बहुत यूनिक है तुम्हारी, अलग है, अलग अलग जी। आपका नाम? अमरीन। अमरीन आप हैं खूबसूरत, आपका कॉन्फिडेंस भी अच्छा था, वॉक भी अच्छी थी, मगर आप हंस नहीं रही थी, आपकी स्माइल खुल के, आपको वही दांतों में थोड़ा सा गैप है, डिस्टेंस है, तो वही कॉन्फिडेंस वहाँ पे आप कमी है, बाकी आप हंसे खुल के, बाकी सब सही है। ठीक है, बिल्कुल सही। ठीक है जी, आपका नाम क्या? अस्मा हुसैन। अस्मा जी, अस्मा हाथ छोड़ के ऐसे पेट निकाल के क्यों खड़ी हुई है? पेट है ही नहीं, दुबली पतली स्टाइलिश है, मगर पेट की एक लैंग्वेज आगे बाहर निकाल के क्यों खड़ी हुई है पेट को? सॉरी क्यों, मैंने कोई बात। क्या एज है? मेरी 23। 23 एंड हाइट? 5'7". और क्या करती हैं? मैं एयर होस्टेस हूँ शाहीन एयर में। एयर होस्टेस हैं आप? जी। ओह वेरी गुड, थैंक यू सो मच। आप है जी आरफा। आरफा आप क्या करती हैं वैसे? मॉडल हूँ और मैं जॉब करती हूँ। अच्छा मॉडल हैं, ऑलरेडी मॉडलिंग कर रही है, तो यहाँ क्या करने आई है बहन? क्या करने आई है? मॉडलिंग करती हैं, शो मैंने शो वगैरह किए हुए हैं। ठीक है, अच्छा, वरना बहुत सारे लोग घर के शीशे के सामने भी बहुत मॉडलिंग करते हैं। आप ऑलरेडी ट्राई कर चुकी हैं, मगर आप बड़े नाम के लिए ट्राई कर रही हैं, इज दैट माइक पे? बड़े नाम के लिए ट्राई कर रही हैं। हाइट कितनी आता? 5'5" नहीं यार, 5'2" एक मिनट, आप स्केल पे आना प्लीज, स्केल पे आना। 5'1" हो गया। आप जूता थोड़ा सा टेक ऑफ करेंगी, आप जूता उतारेंगे, जूते समेत आप हाइट बता रही हैं? जूते समेत कर लेते हैं, उसमें से माइनस कर लेंगे 3 inches। इनसे भी पूछ रहे हैं, जूते के समेत बता रही थी हाइट या विदाउट शूज? विदाउट शूज करें जरा, आप तो करें आप। हाँ उतार ले जल्दी से। अच्छा जब तक आप एयर होस्टेस हैं, तो फिर आपको मॉडल बनने का क्यों शौक? मुझे बस बचपन से शौक था और मैं चाहती हूँ लोग मुझे जाने, मैं फेमस हूँ इस वजह से। आपको लगता है हर मॉडल फेमस होती है? नहीं, इंसान अगर मेहनत करे तो हो ही जाता है। आप पानी पूरी नहीं है, कितनी हाइट है अल्फा की? 5 फुट से नीचे। अल्फा कितनी हाइट है आपकी? 5'5" आपकी हाइट? 5'5" है, वो स्केल पीछे कुछ और बोल रहा है। आप तो 5 फुट जो आपको पता था पते पे आप खत लिख लेती तो ज्यादा बेहतर था हमें बताने के बजाय, अपना पता गलत बता दिया। अच्छा आप क्या करती हैं अमरीन? फजर। फजर फजर क्या करती हैं? पूरी लुक का नंबर होता है, बाल ब्लॉन्ड है, आईब्रो डार्क है, कोई चीजें अपनी अपने आप पर ग्रूमिंग पे अपने ध्यान नहीं देती और मॉडलिंग करती हूँ और करना भी चाहती हूँ। नेल पॉलिश काली है, हाथों में लाल है, जल्दी जल्दी में फिल्मी भी आओगी, जल्दी जल्दी फारिग भी हो जाओगी, ऐसे तो नहीं होता ना। चले वी विल, बेस्ट ऑफ लक, गुड लक, थैंक यू सो मच, हम डिसीजन करेंगे और आपको बताएंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया, थैंक यू, थैंक यू। एंड नाउ नेक्स्ट मॉडल्स।
नाम बताइएगा जी. तलबिया. तलबिया, तलबिया. एज क्या है आपकी? 20. अच्छा, आप कहाँ से ताल्लुक रखती हैं? लाहौर. लाहौर से. अच्छा, मॉडलिंग में कदम रख लिया है. वॉक तो बड़ी अच्छी है. मुझे लगता है आप ऑलरेडी कुछ कर रही हैं अभी शोबिज में, कहीं शूट शूट्स कर रही हैं, कोई वॉक शॉक किया आपने ऑलरेडी? हाँ, थोड़ी सी ग्रूमिंग है आपके अंदर अभी तक जितनी भी. हाइट बहुत अच्छी है. हाइट भी अच्छी है. हाँ, हाइट कितनी है? 5'8" विदाउट हील. वेरी गुड. कौन सा मेकअप आर्टिस्ट इंडस्ट्री में बहुत पसंद है, क्योंकि आप काम कर रही हैं ऑलरेडी तो थोड़ी बहुत नो हाउ तो होगी? खावरियाज बहुत पसंद है. चलें, दैट्स नाइस. सही. इनकी तरफ आते हैं. क्या नाम है आपका? मेरा नाम महविश है. मेरी हाइट 5'2" है और मेरी एज 20 है. 20 है. अच्छा, आपने मॉडलिंग में क्यों आना है? मुझे इसका शुरू से ही बहुत पैशन था. अभी मैं स्टूडेंट हूँ. हाँ, और मुझे मॉडलिंग पसंद है. मॉडलिंग बहुत पसंद है, शुरू से करना चाहते हैं. बेस्ट मॉडल कौन है आपके ख्याल में पाकिस्तान में? मेरी नादिया हुसैन. नादिया हुसैन. वेरी नाइस. वेरी शक जी. कोई शक. हेलो. हाइट भी अच्छी है, आप भी प्यारी सी हैं, अपने आप को स्टाइल अच्छा दिया हुआ है. ऑल्दो एक्चुअली आई एम अ मेकअप आर्टिस्ट आल्सो फ्रॉम डिप्लेक्स. तो आपको मॉडलिंग का शौक है? बहुत ज्यादा. अच्छा, टू मच. तो मेकअप अपने आप को ही करेंगी, बाकियों को नहीं करेंगी? आप मेकअप आर्टिस्ट भी हैं, छोड़ देंगी सारी कहानियां? नहीं नहीं, मैं सबको करूंगी. जैसे नादिया हुसैन ने लेके चला है सैलून भी, मॉडलिंग भी. वैसे वेरी गुड. आपका नाम क्या है? सिदरतुल मुंतहा. सिदरतुल मुंतहा जी. सिदरा, बालों को क्या किया है बहन? बालों को पैच वाला डाये. इसको उस तरह करते हैं में लाइन नहीं आ रही थी. उम्रे किया, उम्रे किया था, बट ये अब वॉश हो चुका है. उम्रे उम्रे वॉश हो चुका है, लेकिन कुछ और हो गया. लाल लाल कलर क्यों चूज किया? रेड कलर. बिकॉज ब्लैक मेरी बेस है. दैट्स व्हाई. चले. ओके गुड. आपका नाम क्या है? वानिया. वानिया, बड़ी अग्रेसिव वॉक है आपकी. बड़ी लगता है भी आके वानिया डजन. हां, सुल्तान राय की बहन है छोटी. आप बताइए, आपके पोजेस अच्छे थे, आपने एक्सप्रेशन अच्छे दिए थे. जरीन मलिक. जरीन, आपके एक्सप्रेशन अच्छे थे. थैंक यू. हाइट कितनी है जरीन? मेरी हाइट 5'6" 5'6" है. ओके, गुड लक टू यू ऑल. फिजा अली मेरी फेवरेट है. मुझे, मैंने जब से टीवी देखना स्टार्ट किया इनके ड्रामे मुझे बहुत अच्छे लगते हैं. और ये मेरी फेवरेट. तो तुम ड्रामों में काम करो, छोड़ो अभी, पहले डिसाइड करो ड्रामे करने मॉडलिंग करने. मॉडलिंग मेरी, मुझे शौक है मॉडलिंग का. और मेरे घर वाले मुझे सपोर्ट कर रहे हैं. मेरी बेसिकली मेरी मामा मुझे ज्यादा सपोर्ट कर रहे हैं. बाबा नहीं है मेरे एक्चुअली, इसलिए. गुड लक. थैंक यू सो मच. बिल्कुल ठीक है. ओके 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 ओके. अच्छा, अब एक काम, फैसला जो है वो इतने सारे लोग हैं, हम कल बताएंगे आप लोगों को कि आप में से कौन से लोग ENS मॉडल के इस सारे कॉन्टेस्ट में आगे चल रहे हैं. थैंक यू वेरी मच. गुड लक टू यू ऑल. थैंक यू फॉर बीइंग पार्ट ऑफ द शो. और इसका मकसद यही था कि सब लोगों को हम इनकरेज करें, सबको हम वेलकम करें, सबको एक अपॉर्चुनिटी दें, और हमारे व्यूअर्स भी देख लें कि जिन लोगों को हमने फिल्टर करके आगे लाए उनमें से कौन से लोग आगे जाने चाहिए. ठीक है, सो कल कम विद योर फिंगर्स क्रॉस. ठीक है, दुआ करके आना कि इनके दिल में अल्लाह ताला रहम डाले. और ये आप जिन सब लोगों ने हग किए हैं उनकी हग से हैं. अल्लाह ठीक है.